कोटोपाक्सी वोल्केनो। ये वोल्केनो अब तक 87 बार इरप्ट हो चुका है, जिसकी वजह से वोल्केनो के इर्द-गिर्द काफ़ी छोटी वादियाँ बन गई हैं। आखिरी इरप्शन अगस्त 2015 से जनवरी 2016 तक जारी रहा, जिसकी वजह से इसे क्लाइंबिंग के लिए बंद कर दिया गया। ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर का हिस्सा है। ये रिंग 40,000 किलोमीटर लंबी और 500 किलोमीटर तक चौड़ी है। कोटोपाक्सी की टोटल लंबाई 5,897 मीटर है। कोटोपाक्सी इक्वेटर का सबसे एक्टिव वोल्केनो है। इस वोल्केनो में सबसे पहला इरप्शन 1534 में हुआ।